चाप्टर एट लाल गुबारा गली में एक गुबारे बेचने वाला आया वह जोर-जोर से आवाज लगा रहा था गुबारे लेलो गुबारे रंग बिरंगे सुन्दर गुबारे सपना ने उसकी आवाज सुनी तो दोड़ कर घर से बाहर आई गुबारे वाला एक ठेला लिये हुए था ठेले पर अलग-अलग रंग के गुबारे धागों से बन्धे हुए थे वे हवा में उड़ते हुए बहुत सुन्दर लग रहे थे सपना ने सोचा वो अपनी फ्राक के रंग का लाल गुबारा लेगी उसने गुबारे वाले से कहा मुझे गुबारा चाहिए गुबारे वाले ने पूछा क्या तुम्हारे पास पैसे हैं सपना ने पूछा लाल गुबारा कितने का है मैं अभी अपनी माँ से पैसे लेकर आती हूं दस रुपए लेकर आना गुबारे वाले ने कहा सपना मा के पास से पैसे लेकर आई उसने पैसे गुबारे वाले को दिये और लाल गुबारा खरीदा गुबारा लेकर वह गली में खेलने लगी गली में भीड नहीं थी उसका लाल गुबारा हवा में पतंग की तरह लहरा रहा था सपना धागे को अपनी उंगली पर लपेट लेती तो गुबारा उसके पास आ जाता वह उसको अपने गाल पर लगाती तो वह नरम नरम लगता रगढ़ती तो म्ज़ेदार आवास करता वह धागे को छोड़ देती तो लाल गुबारा फिर दूर आसमान में उड़ने लगता था वह दोड़ती तो गुबारा भी साथ साथ उपर चलता गली में खेलना सपना को हमेशा ही अच्छा लगता था उसे खेल में बड़ा मज़ा आ रहा था वह बहुत देर तक खेलती रही लाल गुबारा उसका दोस्त बन गया उसने अपने लाल गुबारे का नाम लालू रख दिया बहुत देर हो गई सपना अब खेलना बंद करो और आकर खाना खालो मा ने घर के भीतर से आवाज दी सपना को भी भूक लग रही थी उसने जवाब दिया आती हुमा लेकिन वह गुबारे के साथ खाना कैसे खाएगी सपना ने सूचा उसने गुबारे के धागे को दरवाजे की कुंडी से बांदिया लालू, मैं खाना खालू, तब तक तुम यही रहना, बाद में हम दोनों मिलकर फिर खेलेंगे, सपना ने कहा, शायद सपना ठीक से गुबारा बाम नहीं पाई, धागा खुल गया और लाल गुबारा आसमान में उड़ गया, सपना गुबारे को पकड़ने के लिए दोड़ी लेकिन वह उपर जा चुका था, सपना धागा नहीं पकड़ पाई, उसकी आखों में आसु आ गये, पर रोने लगी, मा ने कहा, रो मत, कल नया गुबारा ले लेना